बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आई एम योर फिज़िक्स टीचर डॉक्टर फैज़ आलम, रिसेंटली वर्किंग एज एन एसोसिएट प्रोफेसर ऑफ फिज़िक्स एट गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज नंबर 1 एबटाबाद, खैबर पख्तूनख्वा, पाकिस्तान। इन द प्रीवियस लेक्चर वी हैव डिस्कस्ड सम जनरल डिस्क्रिप्शन रिगार्डिंग गैस फील्ड डिटेक्टर्स एंड देन वी हैव क्लासीफाई गैस फील्ड डिटेक्टर्स इंटू टू मैन कैटेगरीज, electronic detectors and track detectors. What will be the electronic detector and track detector? Discussion has already been done. Now today we want to discuss first two electronic detectors, which is related to ionization chamber and proportional counter. What is their statement, in which principle they worked out, what will be their construction and working? As far as their statement is concerned, it has same statement as we have discussed in the previous lecture for general gas field detectors. Our devices are those devices with the help of which we can detect nuclear radiation by observing their effects produced in a material medium are called nuclear particle detectors. It means that the statement associated with ionization chamber and proportional counter is same. What will be their principle? When some incident particle, say ionizing radiation, alpha, beta or gamma ray photon, is allowed to enter in a cylindrical chamber, it interacts with the particles of the medium, material medium, and as a result, ions are formed. Ion will be produced. The ionization produced under the interaction of ionizing radiation with particles of the medium be the basic principle of ionization chamber. What will be their construction? In construction, let us consider we have a cylindrical chamber made up of copper material in which a fine window is made for the entrance of incoming nuclear radiation. The walls or boundary of the tube is connected with negative terminal of the battery, while the a central electrode, which act as an anode mounted along the axis of the cylindrical tube, is connected with positive terminal of the battery through variable load resistor as well as capacitor. An amplifier circuit, an electronic amplifier circuit, is connected across load resistor in order to amplify the current pulse, and as a result a fine number of pulses or digital analog signal is found to be observed on the counter attached with the amplifier circuit. These are the construction of ionization chamber. Dobara dekh le aap isko ki ye hamare paas ek cylindrical tube hai, कॉपर मटेरियल की बनी हुई है, यानी कंडक्टिंग ट्यूब है, जिसके सेंट्रल एक्सेस पे एक फाइन टंगस्टन वायर को माउंटेड किया गया है, जिसकी थिकनेस ऑलमोस्ट ह्यूमन एयर की थिकनेस के इक्वल है, और एक स्मॉल विंडो रखी गई है इनकमिंग न्यूक्लियर रेडिएशन की एंट्रेंस के लिए. जो बाउंड्री ऑफ द ट्यूब है, वॉल्स ऑफ द ट्यूब, इसको नेगेटिव टर्मिनल से, और जो सेंट्रल वायर है इसको पॉजिटिव टर्मिनल से अटैच किया है थ्रू वेरिएबल लोड रजिस्टर आर और कैपेसिटर. कैपेसिटर का फंक्शन क्या है ये ड्यूरिंग लेक्चर में बताऊंगा. लोड के अलांग हमने एक इलेक्ट्रॉनिक सर्किट अटैच किया हुआ है, एम्पलीफायर सर्किट, क्योंकि यहाँ पर करंट पल्स वेरी स्मॉल होती है, उसको एम्पलीफाई करने के लिए ये एम्पलीफायर सर्किट यूटिलाइज किया जाता है, जिसको हमने डायरेक्ट कनेक्ट कर दिया गया है काउंटर या स्केलर से. ये काउंटर डिजिटल भी हो सकता है, आपको इन द फॉर्म ऑफ पल्स, इन द फॉर्म ऑफ डिजिट्स जो है ना, डिजिट्स की फॉर्म में नंबर ऑफ आइंस की रिप्रेजेंटेशन को रिप्रेजेंट करेगा, या आपको एनालॉग काउंटर है तो आपको पल्सेस मिलेगी इस तरह की, ये पल्सेस, पल्स हाइट जो कि करंट को रिप्रेजेंट करेगी. तो ये इसकी कंस्ट्रक्शन थी. अब इसके प्रिंसिपल की तरफ, वर्किंग ऑर्डर की तरफ आते हैं कि वर्किंग क्या होगा. इन आयनाइजेशन चेम्बर जनरली ड्राई एयर और हाइड्रोजन is used as a medium inside the cylindrical chamber. When some ionizing radiation, let's suppose alpha particle or beta particle, enter from small window through vacuum chamber, through cylindrical tube, it interact with the particle of the medium, and as a result ions will be formed.
These ions have oppositely charged. They have tendency to recombine and converted into neutral helium atom, neutral gas atoms. In order to avoid the recombination, we have to supply suitable amount of potential difference or voltage so that the ion will gain sufficient kinetic energy and moves towards their respective electrodes. Yani jab nuclear radiation window ke raste enter hoti hai chamber mein, to jo chamber mein gas hai, dry air ko aap zehn mein rakh lein, iske sath interaction hoti hai nuclear radiation ki, ions produced hoti hain, ions, electrons aur positive ion. इनके दरमियान आपस में कूलम अट्रैक्शन फोर्सेस की वजह से रिकम्बिनेशन चांसेस के रिकम्बिनेशन ये दोबारा रिकम्बाइन हो सकती हैं. तो आयंस को अपनी मंजिल मकसूद तक ले जाने के लिए यानी अपने रिस्पेक्टिव इलेक्ट्रोड तक ले जाने के लिए हमें किस चीज़ का सहारा लेना पड़ता है? अप्लाइड पोटेंशियल का. क्योंकि जब हम पोटेंशियल अप्लाई करते हैं तो पोटेंशियल अप्लाई होने से इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप होती है. ये पॉइंट ज़रा समझने वाला है. इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप होगी, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होगी? पॉजिटिव से नेगेटिव, क्योंकि सेंट्रल वायल एनोड है और बाउंड्री कैथोड है. तो पॉजिटिव से एनोड से कैथोड की डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड होगी. ये इलेक्ट्रिक फील्ड जो आइंस हैं, आइन चार्ज नेचर रखता है, इलेक्ट्रिकल चार्ज पार्टिकल है. इलेक्ट्रिक फील्ड इलेक्ट्रिकल चार्ज पार्टिकल पर इलेक्ट्रिकल फोर्स एग्जर्ट करती है. उस फोर्स की वजह से आयन एक्सेलरेट होता है. जब वो एक्सेलरेट होता है काइनेटिक एनर्जी गेन होती है, और काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू अगर कूलम एनर्जी को एक्सीड कर जाए तो आयन्स आपस में रिकम्बाइन नहीं हो सकते हैं. आयन अपने रिस्पेक्टिव इलेक्ट्रोड की तरफ मूव करेंगे. और ये बड़ी फेमस इक्वेशन है कि गेन इन काइनेटिक एनर्जी हाफ एम वी स्क्वायर इज इक्वल टू चार्ज टाइम एक्सेलरेटिंग पोटेंशियल. तो यहाँ पर हमने पोटेंशियल की वैल्यू इतनी सूटेबल रखी है कि रिकम्बिनेशन ना हो और तमाम के तमाम आइंस अपने रिस्पेक्टिव इलेक्ट्रोड की तरफ मूव करें. तो लेट्स सपोज इलेक्ट्रॉन जो है वो एक सूटेबल काइनेटिक एनर्जी गेन करने के बाद सेंट्रल वायर के आसपास अकोमोडेट हो जाता है. जब ये इलेक्ट्रॉन सेंट्रल वायर की तरफ आएगा तो यहाँ से ये मूव करते हुए लोड में से गुजरेगा और दोबारा इधर बाउंड्री तक ये क्लोज सर्किट बनाएगा इस तरह. तो जब लोड में से गुजरेगा तो लोड के अलांग एक करंट पल्स बनेगी, वोल्टेज ड्रॉप होगी इस तरह की. ये जो पल्स है, अब इस पल्स का जो साइज है या जो हाइट है वो वेरी स्मॉल है. इसको एम्पलीफाई किया जाएगा. अब कितना करंट पल्स बनता है तो इसके लिए थोड़ी सी मैथमेटिक्स है आयनाइजेशन चैम्बर में. कि लेट्स सपोज जो इंसिडेंट पार्टिकल था वो अल्फा पार्टिकल था जिसकी काइनेटिक एनर्जी है 100 किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट. यानी एक अल्फा पार्टिकल किसी रेडियो एक्टिव सोर्स से एमिट हुआ है, 100 किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट उसके पास काइनेटिक एनर्जी है और वो ड्राई एयर मॉलिक्यूल में से मूव करता है. तो फॉर द फॉर्मेशन ऑफ वन आयन पेयर ऑलमोस्ट 33 इलेक्ट्रॉन वोल्ट या 32.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी अल्फा पार्टिकल को लॉस करना पड़ती है. यानी जब एक आयन पेयर बनता है ड्राई एयर में तो अल्फा पार्टिकल जो एनर्जी लॉस करता है वो 32.5 है. So how many ion will be formed by the alpha particle when they interact with the molecules of dry air? तो इसके लिए हम ऐसा करते हैं कि total energy of alpha particle इसको जो वन ion pair में energy loss हुई है उस पर divide कर दें 32.5 electron volt. Total energy 100 किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट divided by loss in energy for the formation of one ion pair 32.5. तो वी गेट टोटल नंबर ऑफ आइन 3077 पेयर. यानी 3077 पेयर ऑलमोस्ट जो है ये नंबर ऑफ आइन जो है वो प्रोड्यूस्ड होती हैं. अब यहाँ से करंट कितना होगा, करंट कितना है, यानी ये जो करंट लोड के अलांग जो आपको पल्स मिलती है इसका अगर मैग्नीट्यूड आप डिटरमिन करना चाहें तो आई इज इक्वल टू क्यू बाई टी. तो क्यू क्या चीज़ है? एन ई बाई टी, वेयर एन स्टैंड फॉर नंबर ऑफ आइन, ई इज इलेक्ट्रॉनिक चार्ज जिसकी वैल्यू कांस्टेंट है, और टी टाइम है हम 1 सेकंड के लिए लेते हैं. तो ये वैल्यू एन ई की नंबर ऑफ आयन 3077 और 1.6 × 10⁻¹⁹ हमें करंट मिलती है 4.9 × 10⁻¹⁶ एम्पीयर. तो इस फिगर को देखें, इस वैल्यूज़ को देखें, ये वेरी वेरी स्मॉल करंट है. इसलिए मैंने कहा था यही याद रख लो आयनाइजेशन चैम्बर का यही डिसएडवांटेज ठहराएगा एंड ऑफ द लेक्चर कि हमें जो लोड के अलांग आउटपुट करंट मिल रही है वो वेरी स्मॉल है, निग्लिजिबल स्मॉल है, माइक्रो एम्पियर भी नहीं, नैनो एम्पियर भी नहीं,
4.9 × 10⁻⁙ ampere. Due to this small value of current, that is why we introduced electronic amplifier circuit in order to amplify it. ताकि इसकी जो pulse है, pulse height it suitable दिखाई दे. ये very small current है हमारे पास. अब कितनी voltage drop हुई है? How many voltage drop across load or capacitor? तो उसके लिए हमने ये capacitor circuit लगाया है, जिसकी value fixed है. यानी ये जो capacitor है, 25 pico farad का है. 25 × 10⁻¹² farad. तो हम use करते हैं Q=CV. मोस्ट फेमस कैपेसिटर इक्वेशन Q=CV. तो V=Q/C, Q NE होगा उसी तरह, और C कैपेसिटी है. तो N की वैल्यू वही 3077, और E इलेक्ट्रॉनिक चार्ज है, और C की वैल्यू 25 × 10⁻¹². तो हमें जो वोल्टेज मिल रही है 0.0198 मिली वोल्ट. यानी आप कह सकते हैं 0.01 मिली वोल्ट ये वोल्टेज ड्रॉप हुई है. तो ये भी बहुत ही स्मॉल वोल्टेज है. इसलिए हमने क्या किया है कि लोड के अलांग इलेक्ट्रॉनिक सर्किट अटैच करके इसको एम्पलीफाई किया है. तो ये आयोनाइजेशन चेंबर था कि आयोनाइजेशन चेंबर में जब हम अप्लाइड वोल्टेज इंक्रीज करते हैं, रिकम्बिनेशन इग्नोर हो जाता है, निगलिजिबल हो जाता है. तमाम आइंस जो हैं अपने रिस्पेक्टिव इलेक्ट्रोड की तरफ जाती हैं और आपको एक करंट पल्स मिलती है. इसको अगर आप ग्राफिकली देखना चाहें तो ये वही ग्राफ है जो प्रीवियस लेक्चर में हमने डिस्कस किया था कि अगर हम वोल्टेज को एक्स एक्सिस के अलांग लें और वाई एक्सिस के अलांग आइदर नंबर ऑफ आइंस, पल्स हाइट और आयोनाइजेशन करंट, यानी तीन फैक्टर आप वाई एक्सिस के अलांग ले सकते हैं. आयोनाइजेशन करंट, ये जो हमारे पास मैग्नीट्यूड आया है, या नंबर ऑफ आइंस, क्योंकि करंट कौन सी चीज़ बना रही है, नंबर ऑफ आइंस. और पल्स हाइट भी किसके साथ एसोसिएटेड है, नंबर ऑफ आइन के साथ एसोसिएटेड है. तो याद रख ले, यहाँ एक और बड़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये जो पल्स हाइट या नंबर ऑफ आइन्स हैं, ये मैग्नीट्यूड वाइज इंक्रीज या डिक्रीज हो सकते हैं. तो इसका फंक्शन, यानी ये डिपेंड किस चीज पे करते हैं. तो नंबर ऑफ आइन्स प्रोड्यूस्ड विद इन द चेंबर इज ए फंक्शन ऑफ एनर्जी ऑफ इनकमिंग पार्टिकल. अगर हाई एनर्जेटिक पार्टिकल आप एंटर करते हैं, उसके पास एनर्जी ज्यादा है, तो ज्यादा नंबर ऑफ आइंस प्रोड्यूस्ड होंगे. और जो ही नंबर ऑफ आइंस जब ज्यादा प्रोड्यूस्ड हो रही है, तो करंट क्या होगी, इंक्रीज होगी. और जब करंट इंक्रीज होगी, पल्स हाइट भी क्या है, इंक्रीज होती जाएगी. तो इस तरह न्यूक्लियर पार्टिकल्स की जो एनर्जी है वो यूटिलाइज हो रही है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में. तो हमारा जो अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव था न्यूक्लियर पार्टिकल डिटेक्टर्स में, हमने डेफिनेशन में कहा ना कि दोज डिवाइसेस विद द हेल्प ऑफ विच वी कैन डिटेक्ट न्यूक्लियर रेडिएशन बाय ऑब्जर्विंग देयर इफेक्ट्स प्रोड्यूस्ड इन ए मीडियम. तो ये इफेक्ट्स था ना. तो यहाँ पर लोड के ऊपर जो पल्स या काउंटर पे जो नंबर ऑफ काउंट्स आते हैं, ये किस चीज़ को इंडिकेट करता है, ये इस चीज़ को इंडिकेट करता है कि न्यूक्लियर रेडिएशन ने मीडियम में आके इंटरेक्शन के बाद आइंस प्रोड्यूस किए हैं. तो इसलिए यहाँ पर जो बात समझने वाली है वो ये है कि पल्स हाइट इज़ ए फंक्शन ऑफ एनर्जी ऑफ इनकमिंग पार्टिकल. इसलिए तो हम कहते हैं कि न्यूक्लियर पार्टिकल डिटेक्टर से हम न्यूक्लियर रेडिएशन का कंप्लीट एनर्जी स्पेक्ट्रम जो है ना वो डिफाइन कर सकते हैं, क्योंकि ये एनर्जी स्पेक्ट्रम सामने आ रहा है. तो अगर हम ग्राफ को समझें, तो ये जो रीजन वन था, प्रीवियस लेक्चर में भी मैंने बताया, ये तो रिकम्बिनेशन रीजन था. ये वो रीजन था जिसमें आपकी अप्लाइड वोल्टेज इतनी सफिशिएंट नहीं थी कि जो आइंस ने काइनेटिक एनर्जी गेन की है कि वो अपने रिस्पेक्टिव इलेक्ट्रोड तक जा सके, वो रास्ते में ही रिकम्बाइन हो गए और न्यूट्रल गैस एटम जो कि ड्राई एयर है उसमें कन्वर्ट हो गए. ये रीजन था हमारा रीजन नंबर टू, आयनाइजेशन रीजन. यानी इस रीजन में जो अप्लाइड वोल्टेज थी वो इतनी सफिशिएंट स्ट्रांग थी कि जिसकी वजह से आइन ने जो काइनेटिक एनर्जी गेन की है वो इतनी सफिशिएंट थी कि रिकम्बिनेशन निगलिजिबल था. रिकम्बिनेशन निगलिजिबल, लेकिन सेकेंडरी आयोनाइजेशन नहीं हो रही थी. अब एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट आ गया, सेकेंडरी आयोनाइजेशन. व्हाट विल बी प्राइमरी आयोनाइजेशन एंड सेकेंडरी आयोनाइजेशन? तो याद रख ले, प्राइमरी आयोनाइजेशन ये होगी कि जब कोई इंसिडेंट पार्टिकल अल्फा और बीटा और गैमा रे फोटॉन ट्यूब में एंटर होता है और वो पार्टिकल्स ऑफ द मीडियम्स के साथ इंटरेक्ट करता है,
थ्रू डायरेक्ट कोलाइजन या कूलम अट्रैक्टिव या रिपल्सिव फोर्सेस की वजह से आयन प्रोड्यूस्ड होते हैं। दिस इज कॉल्ड प्राइमरी आयनाइजेशन। अगर आप प्राइमरी आयनाइजेशन के बाद इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस कर लेते हैं और उनको इतनी सफिशिएंट वोल्टेज दे देते हैं कि इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी एक्सीड कर जाए और वो रास्ते में अदर न्यूट्रल एटम से कोलाइजन करने के तहत या कोलाइजन करने के बाद मजीद इलेक्ट्रॉन इजेक्ट कर दें मीडियम के, तो दिस इज कॉल्ड सेकेंडरी आयनाइजेशन। तो आयनाइजेशन चेंबर जो है सेकेंडरी आयनाइजेशन से पहले और रिकम्बिनेशन के बाद जो रीजन आता है इसमें वर्क करता है। यानी ये जो रीजन नंबर टू है जिसमें ऑलमोस्ट आपको स्ट्रेट लाइन आ रही है, 100% स्ट्रेट लाइन नहीं है, यानी तमाम के तमाम आयन जो है रिस्पेक्टिव इलेक्ट्रोड तक जाने में कामयाब हो गए हैं, इसको हम कहते हैं सेचुरेशन करंट, या इस रीजन को आयनाइजेशन रीजन का नाम दिया गया था। तो इसमें जो वोल्टेज है उसकी दो वैल्यू आपने याद रखनी है, यानी अप्लाइड वोल्टेज की वैल्यू लेस देन सेकेंडरी आयनाइजेशन एंड ग्रेटर देन रिकम्बिनेशन रीजन, इन बिटवीन ये वर्क करता है। तो तब जाके आपको जो है ना पल्स, एक सूटेबल पल्स हाइट मिलती है, लेकिन वो जो भी पल्स हाइट जो है वो वेरी वेरी स्मॉल होती है। तो ये तो था आयनाइजेशन चेंबर। अब इसका डिसएडवांटेज क्या है? डिसएडवांटेज इसका ये है कि आउटपुट पल्स जो है लोड के अलांग वो वेरी वेरी स्मॉल होती है, उसको एक सूटेबल अमाउंट तक या उसकी हाइट को इंक्रीज करने के लिए आपको एम्पलीफिकेशन करना पड़ती है। तो ये एक मेन डिसएडवांटेज है आयनाइजेशन चेंबर का कि इसमें जो आपका आउटपुट सिग्नल है वो क्या है, वेरी वेरी स्मॉल आ जाता है। तो ग्राफ इसका यही है, इसको मतलब कि हम नए सिरे से दोबारा एक्सप्लेन नहीं करते हैं, जो प्रीवियस डिस्कशन थी उसमें भी हुआ है, थोड़ी सी मैथमेटिक्स है वो मैंने आपको बता दी है। अब हम आते हैं प्रोपोर्शनल काउंटर की तरफ, ये भी बहुत सिंपल था है, सेम स्टेटमेंट, इसकी स्टेटमेंट भी वही है, प्रिंसिपल भी वही है, कंस्ट्रक्शन भी वही है जो अभी हमने आयनाइजेशन चेंबर के लिए किया है। तो बहरहाल मैं फ्रीक्वेंटली तो दोबारा बता देता हूँ कि प्रोपोर्शनल काउंटर क्या होगा। ये वो रीजन है जिसमें हम आयनाइजेशन रीजन के बाद रीजन नंबर थ्री को डिफाइन करते हैं, यहाँ पर कि जिसमें आपको देखें एक्स एक्सिस के अलांग अप्लाइड वोल्टेज, वाई के अलांग जो नंबर ऑफ आयंस हैं, अगर देखें तो आपको एक स्ट्रेट लाइन मिल रही है, यानी दो ऐसी क्वांटिटीज हैं जिनके दरमियान स्ट्रेट लाइन मिले, तो हम कहते हैं कि इसका ग्राफ जो है वो क्या होता है, लीनियर होता है, और इसका स्लोप क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है। तो कांस्टेंट स्लोप वाला ये कर्व हमें प्रोपोर्शनल काउंटर देगा। कैसे देगा? तो लेट्स सी, स्टेटमेंट वही आएगी कि आ डिवाइस यूज टू डिटेक्ट न्यूक्लियर रेडिएशन बाय ऑब्जर्विंग देयर इफेक्ट्स प्रोड्यूस्ड इन ए मटीरियल मीडियम, दिस इज कॉल्ड बेसिक स्टेटमेंट ऑफ प्रोपोर्शनल काउंटर। सेकेंड वन प्रिंसिपल क्या है, इट वर्क्स ऑन द प्रिंसिपल ऑफ आयोनाइजेशन प्रोड्यूस इन ए मटीरियल मीडियम व्हेन सम आयोनाइजिंग रेडिएशन से अल्फा बीटा और गामा रे इंटरैक्ट विद द पार्टिकल ऑफ द मीडियम। कंस्ट्रक्शन क्या होगी, सेम कंस्ट्रक्शन, थोड़ा सा डिफरेंस आ जाएगा वो मैं बताता हूँ। यानी वही चेंबर है हमारे पास, सिलेंड्रिकल चेंबर है कॉपर मटीरियल का, जिसके सेंट्रल एक्सेस पे आपने टंगस्टन वायर को माउंटेड किया हुआ है, बाउंड्री नेगेटिव टर्मिनल से अटैच है और सेंट्रल वायर जो है वो पॉजिटिव टर्मिनल से, उसी तरह लोड और कैपेसिटर। यहाँ चेंज क्या लाई गई है कि गैसेस जो मीडियम है, आयोनाइजेशन चेंबर में मैंने ड्राई एयर ली थी, यहाँ हम ये करते हैं कि कॉम्बिनेशन ऑफ गैसेज यूज़ करते हैं। कौन कौन सी? 90% आर्गन गैस, दिस इज़ अ प्रिंसिपल गैस, ये जितने भी आगे गेगर मलर काउंटर आएगा उसमें भी यही गैस यूज होगी, प्रिंसिपल गैस आर्गन गैस, और 10% पॉलीएटॉमिक गैसेस का मिक्सचर लेते हैं। पॉलीएटॉमिक गैसेस में मीथेन हो सकती है, इथेन हो सकती है, यानी मिथानोल या एथानोल हो सकता है, इसके अलावा क्लोरीन को भी लिया गया है, ब्रोमीन को भी लिया गया है बास जगहों में, ये भी कम्बिनेशन आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये सिर्फ डिफरेंस था आयनाइजेशन चेंबर से कि वहाँ ड्राई एयर ली है और यहाँ पर आपने कम्बिनेशन आप गैसेस को क्या किया है, चेंज कर लिया। और याद रख लें, जब आप गैस चेंज करते हैं, हर गैस के अंदर इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस में जो बाइंडिंग एनर्जी होती है वो क्या होती है, डिफरेंट होती है। तो अगर अल्फा पार्टिकल एयर के अंदर एक आयन पेयर बनाते वक्त 32.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी लॉस करता है, तो माइट बी वही अल्फा पार्टिकल सेम काइनेटिक एनर्जी वाला जब आर्गन के साथ इंटरैक्ट करेगा
तो यहाँ एनर्जी लॉस वो नहीं होगी जो ड्राई एयर वाली होगी, क्योंकि आर्गन का अपना स्ट्रक्चर है, आर्गन की जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, आर्गन के इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस में जो बाइंडिंग एनर्जी है वो ड्राई एयर के मुकाबले में क्या है, कुछ और है। इसी तरह हाइड्रोजन लेते हैं तो हाइड्रोजन की बाइंडिंग एनर्जी 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, तो वहाँ कुछ और होगा। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि मीडियम टू मीडियम जो है जब आप चेंज करते हैं तो आने वाले पार्टिकल की एनर्जी भी क्या होती है, वो चेंज हो सकती है और फॉर्मेशन ऑफ आयन पेयर डिफरेंट एनर्जी रेंज पे मिलेंगे। अब दूसरी चेंज इसमें ये है कि ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप होगी ये आयोनाइजेशन चेंबर के मुकाबले में स्ट्रांगेस्ट होगी। क्यों क्यों स्ट्रांग होगी, कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको कहा कि आयोनाइजेशन चेंबर में हम अप्लाइड वोल्टेज वो अप्लाई करते हैं कि जिसमें आयन्स ने जो काइनेटिक एनर्जी गेन की है और उन आयन में से इलेक्ट्रॉन के इलेक्ट्रॉन फर्दर सेकेंडरी आयोनाइजेशन ना करें, लेकिन प्रोपोर्शनल काउंटर में हमने इतनी सफिशिएंट वोल्टेज अप्लाई कर दी है। जब वोल्टेज आप बढ़ाओगे तो काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, इंक्रीज होगी। काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होने से जो इलेक्ट्रॉन्स होगा वो सक्सेसिव कोलिजन करेगा अदर न्यूट्रल एटम्स के साथ। गैस मीडियम यानी चेंबर में जो मटेरियल मीडियम है आर्गन या मेथनॉल वगैरह, इनके साथ इलेक्ट्रॉन जो है वो फर्दर सक्सेसिव कोलिजन करेगा ड्यू टू हाई काइनेटिक एनर्जी और मजीद इलेक्ट्रॉन इजेक्ट करेगा। इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, सेकेंडरी आयोनाइजेशन। तो जब सेकेंडरी आयोनाइजेशन बनेगी तो आपके पास नंबर ऑफ आयन्स पेयर्स प्रीवियस मुकाबले में आयोनाइजेशन के मुकाबले में क्या हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। इस टर्म को कहा जाता है गैस मल्टीप्लिकेटिव फैक्टर्स, कि गैस के अंदर आयन्स की तादाद मल्टीप्लाई होती जा रही है। एक तो प्राइमरी आयोनाइजेशन थी जो आने वाली रेडिएशन ने की है, और दूसरी इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस होने के बाद फर्दर इलेक्ट्रॉन भी आयन्स बना रहे हैं। तो दैट इज़ वाई प्रोपोर्शनल काउंटर में यहाँ पर देख लें, मैंने आपको कहा था कि नंबर ऑफ आयन्स इज प्रोपोर्शनल टू, नंबर ऑफ आयन इज प्रोपोर्शनल टू एनर्जी ऑफ इनकमिंग पार्टिकल, या आप कह सकते हैं टोटल चार्ज रजिस्टर्ड इन प्रोपोर्शनल रीजन और इन प्रोपोर्शनल काउंटर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू नंबर ऑफ आयन प्रोड्यूस बाय प्राइमरी आयोनाइजेशन, कि प्राइमरी आयोनाइजेशन में जितने नंबर ऑफ आयन्स प्रोड्यूस्ड हुए हैं वो टोटल चार्ज के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, या जो एनर्जी लॉस हुई है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। इसीलिए इसको प्रोपोर्शनल रीजन या प्रोपोर्शनल काउंटर कहते हैं। तो जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट था यहाँ पर वो ये था कि आपकी अप्लाइड वोल्टेज जो है वो आयोनाइजेशन रीजन में जो वोल्टेज अप्लाई की गई थी उसको एक्सीड कर गई है, और सेकेंडरी प्राइमरी और सेकेंडरी आयोनाइजेशन दोनों हो रही हैं। तो यहाँ पर आपको एक स्ट्रेट लाइन कांस्टेंट स्लोप वाला रीजन मिलता है। इसी वजह से यहाँ वोल्टेज ज़्यादा होने से इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, बहुत स्ट्रांग है। अब इस इलेक्ट्रिक फील्ड को कैलकुलेट किया गया है, एक डायरेक्ट रिलेशन है, याद रख ले किस तरह। देखें, एक तो आपके पास ट्यूब है ये, जिस तरह ये मार्कर है, तो इस मार्कर का डायमीटर होगा, इसका रेडियस भी होगा सेंटर से अगर आप मेजर करें, और बीच में जो वायर है वायर भी सिलेंड्रिकल शेप की है। अगर ये ह्यूमन एयर की थिकनेस जितना ही क्यों ना हो तो ह्यूमन एयर की थिकनेस का भी आप डायमीटर मेजर करते हो थ्रू स्क्रू गेज, माइक्रोमीटर स्क्रू गेज, तो उसका भी रेडियस होगा कितनी स्मॉल थिकनेस क्यों ना हो। तो एक रेडियस हम लेते हैं रेडियस ऑफ एनोड स्मॉल ए, एनोड क्या चीज़ है, सेंट्रल वायर, यानी इसका रेडियस अगर स्मॉल ए है और ट्यूब का रेडियस स्मॉल बी है, रेडियस ऑफ सिलेंड्री सिलेंड्रिकल ट्यूब, ये जो बड़ी ट्यूब है ये स्मॉल बी है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड एट एनी पॉइंट विद रिस्पेक्ट टू सेंट्रल वायर, कि ये जो सेंट्रल वायर है लेट्स सपोज यहाँ पर मैं इलेक्ट्रिक फील्ड कैलकुलेट करना चाहता हूँ इस पॉइंट पे, तो आप देखें वायर से इस पॉइंट तक का डिस्टेंस आर होगा ना, डिस्टेंस आर आ जाएगा, तो इलेक्ट्रिक फील्ड एट एनी पॉइंट पी विद रिस्पेक्ट टू सेंटर ऑफ द वायर कैन बी कैलकुलेटेड बाय दिस इक्वेशन। ये इक्वेशन है E इज इक्वल टू वी डिवाइडेड बाय आर, ये वही डिस्टेंस आ गया, नेचुरल लॉग ऑफ बी बाय ए। नेचुरल लॉग आपको पता है कि जब कंटिन्यूटी ना हो दो वेरिएबल के दरमियान, क्योंकि ए रेडियस है ट्यूब का और ट्यूब की विड्थ बहुत बड़ी है, और बी रेडियस है वो फाइन वायर का और वायर की थिकनेस बहुत स्मॉल है, तो नेचुरल लॉग लिया गया है बी बाय ए। तो वी की वैल्यू जो वोल्टेज है 700 से 1000 वोल्ट तक,
प्रोपोर्शनल रीजन में ये इतनी हाई वोल्टेज अप्लाई की गई है। तो इस तरह ये इलेक्ट्रिक फील्ड बड़ी इंटेंसिफाई इलेक्ट्रिक फील्ड है, इसको आपने याद रखना है। तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप होती है प्रोपोर्शनल रीजन में। अब एक और बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट कि प्रोपोर्शनल काउंटर और आयनाइजेशन काउंटर का प्रिंसिपल भी वही था, ऑलमोस्ट वर्किंग भी वही थी, सिर्फ आपने गैस मीडियम चेंज किया। इसमें आपको कोई डिसएडवांटेज नज़र आ रहा है? प्रोपोर्शनल काउंटर में डिसएडवांटेज क्या हो सकता है? अगर हम इसको ब्रॉड स्पेक्ट्रम में देखें, याद रख लो इस डिटेक्टर को स्पेक्ट्रोमीटर के तौर पे भी ट्रीट किया जाता है। स्पेक्ट्रोमीटर क्या करता है? स्पेक्ट्रम मेजर करता है किसी भी आने वाली रेडिएशन का। तो यहाँ पर भी हमने क्या किया है, अल्फा बीटा और गामा रे फोटॉन की एनर्जी को मेजर किया है, इनडायरेक्ट अफेक्ट जो उसने मीडियम में प्रोड्यूस किया आयनाइजेशन के तहत। तो आप कह सकते हैं कि द वर्किंग ऑफ ए प्रोपोर्शनल काउंटर इज समवेयर इक्विवेलेंट टू दैट ऑफ स्पेक्ट्रोमीटर। जिस तरह वो एनर्जी स्पेक्ट्रम को मेजर करता है, तो ये भी क्या कर रहा है, एनर्जी स्पेक्ट्रम को मेजर कर रहा है। क्यों? कि नंबर ऑफ आयन प्रोड्यूस विद इन द चेंबर इज ए फंक्शन ऑफ एनर्जी ऑफ इनकमिंग रेडिएशन, उनकी एनर्जी बताता है। तो यहां पर भी इसका डिसएडवांटेज ये है कि यहाँ वोल्टेज आल दो के हमने इंक्रीज की है, हाई इंटेंसिफाई इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप की है, लेकिन आपका आउटपुट सर्किट जो है, आउटपुट जो आपको मिला है लोड के अलांग, वो स्टिल इतना अप्रिशिएटेबल नहीं है। यानी पल्स हाइट या जो आयनाइजेशन करंट है वो स्टिल इतनी वेरी वेरी स्मॉल है कि आपको उसको क्या करना पड़ता है, एम्पलीफाई करना पड़ता है। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसएडवांटेज, जब आयंस प्रोड्यूस्ड हो गए, इलेक्ट्रॉन लाइटर होता है, ये क्विकली अपने इलेक्ट्रोड एनोड के करीब पहुंच जाता है, पॉजिटिव आयन मैसिव होता है, इट टेक सम लॉन्गर टाइम टू रीच देयर रिस्पेक्टिव इलेक्ट्रोड। यानी जो पॉजिटिव आयन होगा ये कैथोड तक आते हुए लॉन्गर टाइम कंज्यूम करेगा एज कंपेयर टू इलेक्ट्रॉन जो कि क्विकली एनोड के ऊपर चला जाएगा। बात को समझ में आएगी? तो इस तरह काउंटर जो है, जब आयन्स प्रोड्यूस्ड होंगे तो आयन्स को डिटेक्ट करने में काउंटर कुछ टाइम तक जो है ना अपने वर्किंग को छोड़ देगा। इस टाइम को कहा जाता है डेड टाइम ऑफ द काउंटर, द टाइम इंटरवल इन विच काउंटर डज नॉट रेडी टू डिटेक्ट न्यू एंट्री इज कॉल्ड डेड टाइम ऑफ द काउंटर। क्योंकि जब तक ये क्लोज सर्किट नहीं कंप्लीट होगा तो काउंट जो है ना आपको नहीं मिलेंगे, इलेक्ट्रॉन यहाँ पे पहले आ गए, पॉजिटिव आयन अभी नहीं पहुंच पाए हैं, तो बीच में कोलैप्स आ गया। ये कोलैप्स आल दो वन माइक्रोसेकंड का ही क्यों ना आए, लेकिन कोलैप्स तो है ना। तो इसलिए प्रोपोर्शनल रीजन में डेड टाइम ऑफ द काउंटर जो है ये एक प्रोलॉन्ग है। दूसरा, पल्स हाइट जो है वो अप्रिशिएटेबल नहीं है, हमें कांस्टेंट वोल्टेज को मेंटेन रखना पड़ता है लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम के लिए। तो ये तीन डिसएडवांटेज है जिसकी वजह से हमें नए वर्जन की तरफ जाना पड़ेगा। क्योंकि आपने देखा होगा कि इलेक्ट्रॉनिक्स डिटेक्टर की बहुत सारी सीरीज है, आयनाइजेशन चेंबर, प्रोपोर्शनल और इसके बाद गेगर काउंटर। तो नए आने वाले डिटेक्टर की ज़रूरत क्यों पेश आई? तो डेफिनेटली प्रीवियस में कोई ड्रॉबैक था, तो हमें नए वर्जन की तरफ जाना पड़ा। तो लेट्स सी गेगर मलर काउंटर क्या होता है, तो ये नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग देखेंगे। सी यू अगेन।